ओके, इन एलिमिनेशन मेथड वी हैव टू एलिमिनेट आइदर एक्स और वाई बाय इक्वेटिंग देयर कोफिशिएंट. सपोज इफ वी वांट टू एलिमिनेट एक्स देन वी विल फर्स्ट इक्वेट देयर कोफिशिएंट बाय मल्टीप्लाइंग. वो करके कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं. फॉर एग्जांपल सपोज 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 5 एंड 3x माइनस 2y इज इक्वल टू 7. कैन यू चेक द सॉल्यूशन इज यूनिक और नॉट? कैन एनीबॉडी चेक व्हाट विल बी द टाइप ऑफ सॉल्यूशन? यूनिक, इनफाइनाइट और नो सॉल्यूशन? चेक कर सकते हैं आप. a1 by a2 is unique solution. b1 by b2 is what? 3 by minus 2. Are these two equal? a1 by a2 is 2 by 3. b1 by b2 is 3 by minus 2. Are these two equal? Yes or no? No, sir. No, sir. That's why which type of solution will be there? Unique solution. Unique solution. Okay. Unique solution will be there. If we want to use till date, we have discussed graphical method and substitution. In graphical method, we will plot the graph, and from the graph, we can decide whether it is unique, infinite, or no solution. Next method is substitution. In substitution, we will take the value of x or y from equation number 1. And then we put in equation number 2, or if we can take the value of x or y from equation number 2, and then we will put in it in equation number 1. Certainly that equation will reduce us to linear equation in one variable. We can find the value and then the value of the other variable. Clear? Yahan tak to hum logon ko clear hai? Yes, sir. Yes, sir. Now, the method is elimination. Elimination by equating the coefficients. First, we have to decide whether we want to eliminate x or we want to eliminate y. आप बोलिए किसको eliminate करना चाहते हैं? X or y? Anyone? बोलो. आप किसको eliminate करना चाहते हैं? चलो हम दोनों का बता लेते हैं. If we want to eliminate x, then their coefficients should be equal. So how to equate their coefficients? Coefficient of x in equation number 1 is 2 and in equation number 2 is 3. So just we multiply equation number 1 by 3 and equation number 2 by 2. So dekh lo, 3 se multiply kar denge, 6 hoga. Isko 2 se karenge, 6 hoga. It means their coefficients are equal. If we want to eliminate y, we will multiply equation number 1 by 2 and equation number 2 by 3. Is it clear? Yes or no? Jawab dete chaliye. Yes, sir. Yes, sir. Ab aap bataiye. We want to eliminate x or y. Choose anyone. Kisko eliminate karna cha rahe aap? X ko ya y ko? Koi bol hi nahi raha. Y. Why? Why? If you want to eliminate y, then write equation number 1 into 2 and equation number 2 into 3. Is it clear? Equation by, we will equate their coefficients by multiplying the with the help of our other coefficients. Means ki equation number 1 or 2 mein agar y ko eliminate karna hai, तो फर्स्ट इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और सेकंड इक्वेशन को 3 से करेंगे. नाउ सी इफ बोथ आर पॉजिटिव और बोथ आर नेगेटिव, मींस बोथ आर ऑफ द सेम साइन, देन वी विल सबट्रैक्ट. एंड इफ बोथ आर ऑफ अपोजिट साइंस, वी विल ऐड. रीजन, इफ कोफिशिएंट्स आर इक्वल एंड साइंस आर अपोजिट, ऑन सिंपल एडिशन दे विल बी कैंसिल. क्लियर? इज इट क्लियर? कोई बोल ना रहा तो क्लास कैसे होगा? यस सर. ओके, तो आप y को एलिमिनेट करना चाह रहे हैं, आप फर्स्ट इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई कर दिए और सेकंड इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई कर दिए. नाउ चेक, साइंस आर सेम और डिफरेंट?
दोनों का साइन क्या है, सेम है या डिफरेंट है? डिफरेंट है. डिफरेंट है. देन वी विल ऐड. इफ बोथ आर पॉजिटिव और बोथ आर नेगेटिव देन वी विल सबट्रैक्ट. हम उसको भी कर लेंगे अभी. पहले y को कर लेते हैं फिर x को करेंगे. नाउ मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर 1 बाय 2. 4x plus 6y is equal to 10. और आप बोल दीजिए व्हेन वी मल्टीप्लाई इक्वेशन नंबर 2 बाय 3 व्हाट वी गेट. बोल सकते हैं आप 9x 3 into 3 9x minus 6y equal to आप बोल ही नहीं रहे 21. आप बोलिए ऐड करना था या सब्ट्रैक्ट. ऐड क्यों करना है? रीजन बोथ आर इक्वल एंड देयर साइंस आर डिफरेंट. तो ऐड कर लेंगे आप 6y minus 6y कैंसिल. 4x plus 9x 13x is equal to 31. Then x is equal to 31 by 13. Clear? जल्दी बोलो. ये क्या है? ये समझ में आया? Yes sir. Yes sir. हाँ बोलना है बेटा. चुप खा के सोना नहीं है. क्लास यहाँ भी क्लास ही चल रहा. ऐसा नहीं कि वीडियो ऑन कर दिया और सो गए. फिर हम वीडियो भी ऑन कराएंगे आप. कल से आज छोड़ दे रहे हैं. कल से आप रेडी रहिए. हम चेक करेंगे कि आप किस पोजीशन में आए. एक्स मिल गया. वी पुट वैल्यू ऑफ एक्स इन किसी इक्वेशन में 1 और 2. आप बोलिए किस में पुट कर दें? इन इक्वेशन नंबर 1 और 2. 1. इतना धीरे से आवाज आ रहा. 2x तो 2 इंटू 31 बाई 13 plus 3y is equal to 5. Then 3y is equal to 5 minus 62 by 13. Clear है? Clear है ये? Then 3y is equal to 13 is the LCM. 13 into 5, 65 minus 62. Then 3y is equal to 3 by 13. Y is equal to 3 by 13 into 3. Y is equal to 1 by 13. Therefore, x is equal to 31 by 13. And y is equal to 1 by 13 is the solution. समझ में आया आप लोगों को? Yes. इसको नोट कर लीजिए. सेम क्वेश्चन को हम लोग x को एलिमिनेट करके देखते हैं. अभी तो हम y को एलिमिनेट किए. अब x को एलिमिनेट करेंगे. आप नोट कर लिए. कोई कंफ्यूजन है तो बोलिए. आप लोग नोट कर लिए इसको. 10f सेक्शन 10f है ना क्लास में. ज्वाइन तो किया. कोई बोल नहीं रहा. बोलो बेटा. टेक इट इजी. ये पढ़ाई में होना चाहिए इंटरेक्शन. ओके नेक्स्ट करें. एक्स को एलिमिनेट करें इस बार. यस ओके. चलिए एक्स को एलिमिनेट करते हैं. अब आप बताइए इफ वी वांट टू एलिमिनेट एक्स कोफिशिएंट ऑफ एक्स इन इक्वेशन नंबर 1 इज 2 and equation number 2 is 3, then equation number 1 into 3 and equation number 2 into 2, बीच का साइन आप बोलेंगे प्लस या माइनस. बीच में अगर x को एलिमिनेट करना है both are of the same sign. तो यहाँ क्या लिखे है प्लस या माइनस? माइनस. वेरी गुड. रीजन इफ both are positive और both are negative तो कैंसिल नहीं होगा. कैंसिल करने के लिए साइन चेंज करना. फर्स्ट को 3 से मल्टीप्लाई कर दीजिए. 6x plus 9y is equal to 15. And then equation number second by 2. 6x minus 4y is equal to 14. अब आप बोलिए माइनस करना है तो लिखिए माइनस. क्या चेंज आएगा? साइन इसका चेंज करेगा. चेंज करेगा साइन. तो जो पॉजिटिव है दैट विल बी नेगेटिव एंड नेगेटिव विल बी पॉजिटिव. दिस इज पॉजिटिव इट विल बी नेगेटिव. नाउ 6x माइनस 6x कैंसिल.
9y plus 4y. जल्दी बोलिए 9y plus 4y. It is 13y is equal to 15 minus 14. 1. Then y is equal to 1 by 13. Previously भी यही वैल्यू आया था, कोई डिफरेंट था? बोलो, इसके पहले भी सेम वैल्यू था ना? बोलो, y का वैल्यू 1 by 13 ही था ना? कोई बोल ही ना रहा? इसके पहले जब हम लोग y को एलिमिनेट करके सॉल्व किए तो y का वैल्यू 15 था? यस सर. y का वैल्यू क्या था? 1 by 13. Now, put the value of y. Put y is equal to 1 by 13 in equation number 1 or 2, any equation we can put. So, 2x plus 3 into 1 by 13 is equal to 5. 2x is equal to 5 minus 3 by 13. 2x is equal to 13 is the LCM. 13 is the LCM. Then 65 minus 3. Then 2x is equal to 62 by 13. X is equal to 62 by 13 into 2. Cancel kar dijiye. We get x is equal to 31 by 13. Therefore, x is equal to 31 by 13 and y is equal to 1 by 13 is the solution. Is it clear? ये क्लियर है आप? तो फिर दूसरा क्वेश्चन किया जाए, जल्दी बोलो. Yes, ये क्लियर है? हाँ, तुमने दूसरा क्वेश्चन लिखे हम, ये समझ में आ गया? Yes. ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं अब हम. By elimination method. Till date we have discussed graphical method and substitution. आपको करना है elimination. देखिए, 3x minus 5y is equal to 4 and 9x minus 2y is equal to 7. We have to solve these two equations by method of elimination. अब आप बोलिए किसको एलिमिनेट करना चाहते हैं आप, एक्स को या वाई को? दोनों ऑप्शन आपके पास ओपन है. इफ यू वांट टू एलिमिनेट एक्स देन सी द कोफिशिएंट्स ऑफ एक्स. इन इक्वेशन नंबर 1 कोफिशिएंट ऑफ एक्स इज 3 एंड इन 2 कोफिशिएंट ऑफ एक्स इज 9. तो 3 को तो 9 हम कर सकते हैं इजीली. कैसे करेंगे बोलो? ये 3 है और 9 में कन्वर्ट करना है, इंटरचेंज की भी जरूरत नहीं आएगी. अगर फर्स्ट इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई कर दें तो बन जाएगा ना 9x. यस यस सर. अगर y को एलिमिनेट करना चाहे तो 5 और यहां 2 है, तो फर्स्ट इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेंगे 2 से और सेकंड को मल्टीप्लाई करेंगे 5 से. और फिर आराम से जो करना चाहो, दोनों ओपन है. चलिए लिखिए इक्वेशन नंबर 1 इनटू 2 एंड इक्वेशन नंबर 2 इनटू 5. बीच का साइन आप डिसाइड कीजिए, प्लस लें या माइनस लें. इफ वी वांट टू एलिमिनेट वाई, इक्वेशन नंबर 1 इनटू 2 एंड इक्वेशन नंबर 2 इनटू 5. और फिर बोलिए बीच में प्लस लें या माइनस. माइनस माइनस. रीजन वाई माइनस, बोथ आर नेगेटिव. इफ बोथ आर नेगेटिव और बोथ आर पॉजिटिव, वी हैव टू सबट्रैक्ट. बट इफ वन इज पॉजिटिव अदर इज नेगेटिव, और फर्स्ट इज नेगेटिव सेकंड इज पॉजिटिव, देन वी विल ऐड दिस डायरेक्टली, वो कैंसिल हो जाएगा. तो फर्स्ट इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई करिए, 6x minus 10y is equal to 8. Now, equation number 2 into 5, 45x minus 10y is equal to 35. आपको माइनस करना है, माइनस लिख दीजिए. This is minus, this minus will be plus and plus will be minus. आप बताएंगे कौन कैंसिल हो गया? ये कैंसिल हो गया. इसका वैल्यू बोलिए 6x minus 45x. 6x minus 45x. What will be the value?
minus 39. Minus 39x is equal to 8 minus 35. 8 minus 35. Minus 8 minus 35. कोई नहीं कर पा रहा माइनस 8 माइनस 35. अभी तक कोई ना बोला, किसी को नहीं पता व्हाट विल बी 8 माइनस 35. अब बोलो माइनस 27. चलिए लिख दिया 27. देन माइनस माइनस कैंसिल, एक्स इज इक्वल टू 27 बाई 39. ये कैंसिल भी होगा, किसी नंबर से कैंसिल होगा. यस सर, 3 से. 3 से, वेरी गुड. 3 9 और 3 से आ गया 13. फर्दर इट कैन नॉट बी सिंपलीफाइड. इट मींस एक्स इज इक्वल टू 9 बाई 13. इफ एक्स इज 9 बाई 13, कैन यू फाइंड द वैल्यू ऑफ वाई? Can you? Yes. Yes, sir. Find it. We put x is equal to 9 by 13 in either 1 or 2, anyone. Kisi mein put kar dijiye, no problem. In 1. So 3 into 9 by 13 minus 5y is equal to 4. Then 27 by 13 minus 5y equal to 4. Minus 5y will be 4 minus 27 by 13. Then minus 5y is equal to 13 is the LCM. 52 minus 27. Minus 5y is equal to, aba boliye, 52 minus 27. Kya aayega? 52 minus 27. बोल रहा 25. बोलो, इज इट 25? यस. तो पाई 13 इनटू 5 और माइनस साइन आ गया इस साइड. 25 पाई 13 इनटू 5, 5 टाइम्स y इज इक्वल टू माइनस 5 पाई 13. देयरफॉर x equal to 9 by 13 and y is equal to minus 5 by 13 is the solution. मामला clear है? जल्दी बोलो. तो हम unknown वाला question करना चाहते हैं. आपको ये समझ में आ गया? बोलो. Method समझ में आ गया आपको? Yes sir. Okay. नोट भी कर लिए इस क्वेश्चन को, आप लोग नोट कर लिए? नो सर. नोट करो बेटा जल्दी, फिर हम लोग थोड़ा एबीसी वाला क्वेश्चन करते हैं जिसमें प्रॉब्लम होता है. योर वॉइस इज नॉट कमिंग, प्लीज रिपीट इट. कौन है? आरुषि, बोलो बेटा क्या प्रॉब्लम है. आरुषि, इज देयर एनी प्रॉब्लम? जल्दी से बोलो, नोट करके फिर नेक्स्ट क्वेश्चन करें हम लोग. जो बोर्ड में आता है वही गलती भी आप खूब करते हैं, अभी पता चलेगा. इसको इरेज करें. यस यस सर. अब आप लिखिए दूसरा क्वेश्चन, सब आ जाएगा. बिल्कुल इजी चीज है मैथ्स, जितना तू लोग इसको डरावना बनाए हुए है ऐसा है नहीं. देखो बोर्ड का क्वेश्चन लिख रहा है आपके लिए, तब आप खुश भी होंगे. चलिए अच्छी बात है, कुछ सीख रहे हम लोग. x plus y is equal to a plus b and ax minus by is equal to a square minus b square. Two different equations are given and we have to solve it by elimination. अब आप सेलेक्ट कीजिए, x को एलिमिनेट करें या y को. इक्वेशन नंबर वन, अगर y को एलिमिनेट करना है इक्वेशन नंबर वन को किससे मल्टीप्लाई करें आप बताइए.
If you want to eliminate y, equation number 1 will be multiplied by b. B, very good. And equation number 2 by equation number 1 by b and equation number 2 by 1. 1, very good. And then we will add or subtract. It depends on the sign. If both are positive, add or subtract. Add, sir. Add, very good. Kyun add kar lenge? Both are of the opposite signs. One is positive and other is negative. Okay. First equation number 1 into b. We get bx plus by is equal to ab plus b square. Now, equation number 2 into 1. Reason, in equation number 1, coefficient of y is 1. So, no change ax minus by a square minus b square. Aapko add karna hai, likh dijiye plus. Aap boliye kaun cancel ho jayega? Kaun cancel hoga? Plus by or minus by. Plus by and minus by will be 0 cancelled. Bach kya gaya aapke paas? Bx plus ax. If x is common, then it will be b plus a. Okay? Yes, sir. No, sir. Bolte chalo. Bx plus ax. If x is common, we get b plus a. Clear? Is it clear? Yes, sir. No, sir. Bolo jaldi. Yes, sir. Yes, sir. No, sir. Bologe to view paaya hai. Is side mein dekho to koi cancel hone wala hai. Right side mein kuch cancel hoga. Kaun cancel hoga? B square. B square. Very good. We get what? AB plus A square. Then A plus B into X is equal to. Chahe B plus A rahe to kya problem? B plus A into X is equal. What is common? Kuch common hai right side se? A is common. So we get B plus A. It means X is equal to A, B plus A by B plus. B plus A, B plus A cancel. X equal to A. We get X equal to A. Now, if X is A, can you find Y? Yes, sir. Can you? If X equal to A, put the value of X in 1 or 2. Anywhere in the equation we can put. So we put X equal to A in equation number 1. X is A plus Y is equal to A plus B. Then Y is equal to A plus B minus A. Y is equal to B. Therefore, X equal to A and Y equal to B is the required solution. Samajh mein aa gaya aap logon ko? Yes, sir. ये मेथड समझ में आ रहा, इसको नोट करिए. और भी क्वेश्चन बनाते हैं बोर्ड एग्जाम वाला, क्योंकि 2, 3, 4 कोफिशियंट रहता प्रॉब्लम नहीं होता. प्रॉब्लम आपको तभी होता है जब कोफिशियंट में एबीसी डालते. इसका भी उपाय है, लिख लिए, लिख करके क्लियर करो, फिर दूसरा क्वेश्चन कर लिया जाए, ताकि जो भी फिर प्रॉब्लम होगा कल क्लास में पूछ लीजिएगा आप. विच मेथड? एलिमिनेशन में. क्वेश्चन कल आपको जो नहीं आया पूछ लीजिए. वैसे भी वर्ड प्रॉब्लम अभी करना बाकी ही रहेगा, वो कल होगा क्लास. चलो नोट कर लिए इसको, बोलो. यस सर. सब लोग लिख लिए? या कोई yes, बाकी sir. भी है? कोई बाकी भी है? यूं ही कहोगे कि यस सर तो हम अपना आगे बढ़ेंगे, नहीं कहोगे तो चुपचाप रहेंगे. चलो एक डेसिमल का क्वेश्चन करो. तो लोगों को डेसिमल में बहुत प्रॉब्लम आता है, मल्टीप्लिकेशन एडिशन सबट्रैक्शन ऑफ डेसिमल्स, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है. लिखिए क्वेश्चन नंबर 4. द क्वेश्चन इज गिवन, सॉल्व फॉर x एंड y. 0.4x 1.5y is equal to 6.5. 0.3x 0.2i is equal to 0.9.
चलिए आप बताइए, ये फर्स्ट हो गया और ये सेकंड, किसको एलिमिनेट करना चाहते हैं, एक्स को या वाई को? वाई तो वाई को एलिमिनेट करना है इक्वेशन नंबर वन इंटू, फिर बोलिए इक्वेशन नंबर वन इंटू वन को किससे मल्टीप्लाई करें? अगर y को एलिमिनेट करना है तो 1 को मल्टीप्लाई कर दीजिए 0.2, इक्वेशन नंबर 2 इनटू इक्वेशन नंबर 1 इनटू 0.2, इक्वेशन नंबर 2 इनटू 1.5, वेरी गुड 1.5। अब डिसाइड कीजिए प्लस करना है या माइनस करना, ऐड करना है, ऐड करना, रीजन ऐड करने का रीजन अपोजिट साइंस आर अपोजिट, साइंस आर अपोजिट, वेरी गुड प्लस। अब आप मल्टीप्लाई शुरू कर दीजिए 0.4 इनटू 0.2, बताइए तो क्या आएगा प्रोडक्ट 0.4 इनटू 0.2? कोई बोली नहीं रहा, करके देखें 0.08, हाँ वेरी गुड 0.08, रीजन देख लो 2 into 4 8, ये आ गया 0, ये भी 0, ये भी 0, 8 0 0, कितने प्लेस पे डेसिमल लेंगे इनके साथ मल्टीप्लिकेशन, टू ना? यस यस सर, तो 0.08 एक्स। आगे बोलिए 1.5 इनटू 0.2, 1.5 इनटू 0.2 मल्टीप्लाई करके बताओ, ऐसे गलत हो रहा 0.3, हां 1.5 इनटू 0.2 10 3 0 0 0 3 0, बोलो कितना आया 0.3 0.30, प्लस में 0.3 भी सही है बट डबल डिजिट का लो ना, 0.30y इज इक्वल टू उस साइड वाले का वैल्यू बताओ 6.5 इनटू 0.2, 1.30, बोलो सही है? हाँ ये सही है, कोई बोल भी ना रहा, देख लो हालत डेसिमल के मल्टीप्लिकेशन में क्या हो गया, इज इट करेक्ट? यस इट सही है, सही है, या मल्टीप्लाई करके दिखा दें आपको? चलिए कहाँ गया डस्टर मेरा, सही है। जब आप इतना डरेंगे तो कैसे काम होगा, 6.5 0.2 10 13 0 0 0 3 1 1.30, फिनिश। चलिए अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए 1.5 से, क्या आएगा 0.3 into 1.5, फिर नहीं कोई बोला, फिर हम मल्टीप्लाई करेंगे 0.45, अगर आप नहीं करेंगे तो फिर हम करेंगे, बोलो जल्दी 0.45, फिर इसको मल्टीप्लाई करो 1.5 से 0.2 को 0.30, ओके दिस इक्वल टू 0.9 into 1.5, टेबल भी नहीं याद है 1.35, पता था हमको आपको प्रॉब्लम है, ऐड करना है, लिख दीजिए प्लस, ये दोनों कैंसिल हो गए, 0.08 और 0.45 को ऐड करके बताओ तो क्या आएगा, मिला
0.08 0.45 को ऐड करेंगे तो 0.53 आएगा। यस यस सर, बोलने में भी डर लग रहा है। इस दोनों को ऐड करो क्या मिलेगा आपको? 265 नहीं 2.65। पॉइंट कहाँ गया? 2.65। ओके देन x इज इक्वल टू 2.65 बाई 0.53। 2 प्लेस पे डेसिमल यहाँ भी और यहाँ भी, इसको हटा दीजिए। कितने टाइम्स में आएगा देखो? 5 टाइम्स में आएगा। यस सर। तो देन x इज इक्वल टू 5, x इज इक्वल टू 5 एंड इफ x इज 5 कैन यू फाइंड y? इफ x इज 5 यस सर कैन यू फाइंड y? फाइंड इट। Take the value, we put x is equal to 5 in which equation? Aap hi select kijiye, in 1 or 2? 1. Chaliye, koi kar sakte hain, koi problem nahi, 1. To mil gaya 0.4 into 5, 1.5y, 6.5. Chalo, 0.4 into 5, value bolo. 0.4 into 5 0.2 0.4 into 5 2.0 5 into 4 20 1 place pe decimal le lo 2.0 minus 1.5 equal to 0.6.5 then minus 1.5y is equal to minus 2.0 1.5y is equal to 4.5 then y is equal to by 1.5 decimal hat gaya to y ka value kya aayega? Three. minus 3 minus 3 ya 3